So yes, let's start and let's begin with the Wipro NLTH exam pattern. Elite National Talent Hunt 2021 NLTH pattern. Okay, right. Now this test has mainly, if you look into this, 1, 2, 3, 4, and 5. You have 5 sections. Every section has got sectional timing, right? This test is adaptive in nature. Now, those of you who don't know what is adaptive, let me tell you the basic difference. Mainly with the online test, they are mainly out of two types. One of them, the standard types, right? The one of them is CBT and the other is CAT. CAT is nothing but the adaptive test, right? Computer adaptive test and computer based test. So this Wipro test is adaptive in nature, right? See, understanding the test will give you an edge. Okay, will give you an edge. You'll have better understanding of how to attempt the paper. Okay, so CAT is what? CAT means based on your accuracy, right? Based on your attempt, the level of questions that keeps changing. Okay, computer-based test is just like any other offline test. Just that the questions are feeded and they come in a particular sequence. The sequence does not change. The way it is feeded, the way it will come to you. But in CAT, computer adaptive test, what happens is that you have the questions different. It has a big database of questions, and based on your accuracy, the level of questions keep changing, I would say. Like let's say I have attempted 5 questions and all 5 of them are correct, then as per the adaptive test module, the 6th question is bound to be difficult, right? And if I have attempted 5 questions out of which 4 are wrong, then the 6th question would be easier. So you will get to know, right? If you are looking at the test and you are finding it okay, that the paper of difficulty, right, the difficulty level of the paper is increasing. So that means that should hint you that, okay, you are in the right direction. Whatever you have done previously, they are correct. And in case you find the, okay, the paper is, you know, very much doable, the next question is easier. So you should be worried. You should be concerned rather, right? You should be thinking, okay, pehle maine kuch na kuch galti kar rakhi hai, theek hai? To ye adaptive test hai, ye aapko pata hona chahiye. Aapko idea lag jayega adaptive test mein ki aap kaisa kar rahe ho, theek hai? The next thing is negative marking. No, there's no negative marking. Section switching. No, section switching is not allowed. Okay. If you have invested your 18 minutes, you won't be allowed to enter the verbal section again. Right. Whatever time you have been allotted in that particular section, you have to finish that section in that particular time. Okay. So I hope you take this thing. Okay. One more thing. You don't need to write all this, or you should not take the screenshot. Main iska PDF aapko share kar dunga. Okay. I'll share the PDF. Okay. I'll send you, in fact, 2 PDFs. One will be this exam pattern and details. Okay. And the second would be the recent, jo pichle ek saal mein Wipro ke alag alag drives hue hain, uska ek questions ka mere paas list hai, right? Wipro questions, especially for Wipro. Okay. I have for different companies. So abhi main filhal Wipro ki baat kar raha hun, toh I'll be sharing 2 PDF. One will include the NLTH. Okay, please keep yourself on mute, children, right? Anurag Sharma, please keep yourself on mute. Okay, right. So 2 PDF will be given to you. One will be based on this exam pattern and the other will be the previous year questions. The previous year questions, I'll share around 100 questions, right? Although the database is huge, but I'll be sharing around 100 questions. All previous year, last 1 year questions, right? Latest 1 year, okay? The one that has been asked in the year 2020, right? So certainly that PDF would be very, very useful for you. All those who are there in my broadcast list, they'll get it straight away. The recording, the PDFs, all the everything, right? They generally get it time and again. Whenever I do anything, I forward the list to them, okay? And those who are not in my broadcast list, they should drop a message on this number 9319666162, drop a WhatsApp message, right? Mentioning your name, mentioning your college and your city. Okay. So all those who are already in the broadcast list, they don't need to drop any further message. They'll get it automatically. And those who are not connected on my broadcast list, I would suggest them that if they need such kind of information time to time, right, they should drop a WhatsApp message on this number 9319. Shall I write it again? 9319666162. Right, you should drop a WhatsApp message on this number, mentioning your name, your college, and your city. You'll get all the details. Okay,
Right. So let's move on. What are the important dates? I hope all of you have applied. All those who have applied, just write A, and not applied, write N. Those who have not applied, write N in the chat box. Those who have applied, write A in the chat box. Okay. I hope of everyone among you is eligible and you have already applied. In case you are facing any problem, you can ask me everything. Right. Agar koi problem aa rahi hai, right? This is the official website, careers.wipro.com. Google mein dalo, mil jata hai. Theek hai? And go for the register now. Theek hai? Register karo. Kuch documentation hai, wo sari cheeze wahan pehle se likhi hui hai. ठीक है, तो आई होप आपने रिप्लाई कर दिया है. और अगर किसी को थोड़ी भी परेशानी है किसी भी स्टेज में, यू कैन आस्क इट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. ठीक है, किसी भी, अभी आयुष ने अप्लाई नहीं किया, शेफाली ने अप्लाई नहीं किया, एंड मोस्ट ऑफ यू हैव ऑलरेडी अप्लाइड, राइट? एंड सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर नॉट एग्जैक्टली इंटरेस्टेड इन कमेंटिंग और पार्टिसिपेटिंग इन दी, दैट्स ओके, राइट? दैट इज हाउ दे चूज, बट दैट्स ओके. सो आई वुड सजेस्ट आयुष एंड शेफाली अप्लाई कर लो, राइट? और अगर कोई परेशानी आ रही है, यू कैन ऑलवेज ड्रॉप अ मैसेज, आई विल ट्राई टू हेल्प यू एज मच एज आई कैन. ठीक है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस है, एनीवन कैन अप्लाई दैट. ठीक है, मेक श्योर दैट यू अप्लाई देयर. ओके, टुडे, या एब्सोल्युटली यू शुड डू इट, नॉट, डोंट वेट फॉर द लास्ट डेट, राइट? 5th जनवरी इज द लास्ट डेट, बट यू शुड नॉट वेट फॉर द लास्ट डेट, अप्लाई इट नाउ. ठीक है, टेस्ट इज शेड्यूल्ड समवेयर बिटवीन 18th टू 23rd ऑफ जनवरी, राइट? यू हार्डली हैव क्लोज टू 20 डेज फ्रॉम नाउ. ओके, एंड इंटरव्यूज अभी तो कुछ ऐसा अनाउंस नहीं हुआ ऑफिशियल वेबसाइट से, ये सारी इन्फॉर्मेशन ऑफिशियल वेबसाइट से ही मैंने गैदर किए, तो इंटरव्यूज के बारे में अभी ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं है. ओके, ऑल राइट, देन वॉट इज द सिलेबस, राइट? वर्बल एबिलिटी में यू आर, यूल बी गेटिंग 22 क्वेश्चंस टू बी डन इन 18 मिनट्स. ठीक है, इंग्लिश जिसमें मेनली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस हैं, सेंटेंस करेक्शन, एरर स्पॉटिंग है, सेंटेंस कंप्लीशन, पैरा जम्बल्स, क्लोज टेस्ट, वोकैबुलरी, फ्रेजल वर्ब्स एंड एडियम्स, एंड वॉइसेज एंड फॉर्म्स ऑफ स्पीच. दिस इज द मेन एरिया वेयर दे विल बी टेस्टिंग यू इन वर्बल एबिलिटी, दैट इज इंग्लिश. ओके, इफ यू लुक इन टू द रीजनिंग, देन इन रीजनिंग यू हैव गॉट 14 क्वेश्चंस टू बी डन इन 14 मिनट्स, राइट? 14 क्वेश्चंस टू बी डन इन 14 मिनट्स. ओके, राइट? सो हेयर यू हैव डेटा अरेंजमेंट्स, लीनियर, सर्कुलर एंड मल्टी डायमेंशनल, blood relations, coding and decoding, visual test. Visual test is actually non-verbal reasoning. Okay, this is non-verbal reasoning. Okay, for those of you who have any problem in understanding any topic, you can always just drop a message, although don't ask me questions over WhatsApp, right? Because I generally don't deal WhatsApp questions. The only reason is that I'm not able to convey the idea that I want you to understand. बिकॉज देखो, सोल्यूशन मैं तुम्हें फोटो क्लिक करके भेज सकता हूँ व्हाट्सएप पे, बट वो आइडिया कन्वे नहीं होता, वो अप्रोच कन्वे नहीं होती है ना लाइव क्लास में, या फिर जो ऑफलाइन क्लासेस होते हैं. अवर, कीप योर सेल्फ म्यूट. ठीक है, तो इसलिए मैं जनरली देखते हो कि व्हाट्सएप पे अगर कोई बच्चा क्वेश्चन पूछता है तो मैं नहीं बता, इस तरह के सेशन में मैं कुछ भी बता देता हूँ, राइट? अभी तुम कुछ भी पूछोगे चैट बॉक्स में, मैं जनरली तुम्हें बता दूंगा. ठीक है, लाइव क्लास में या क्लासरूम में कोई मेरे से पढ़ रहा है तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं, इंस्टेंट डाउट्स मैं बताता हूँ. बट व्हाट्सएप पे सिर्फ इसलिए नहीं बताता हूँ बिकॉज वो जो आइडिया है, जो अप्रोच है, वो कभी ट्रांसफर नहीं हो सकती, राइट? सॉल्यूशंस देख करके टीचर को आप रिप्लेस नहीं कर सकते, वही वाली बात आती है. डेटा इंटरप्रिटेशन इज देयर, डेटा सफिशिएंसी, क्लॉक्स एंड कैलेंडर, क्यूब्स, डायरेक्शन सेंस, लॉजिकल कनेक्टिव्स एंड सिलॉग्स, वेन डायग्राम एंड इनइक्वालिटी, राइट? ये सारी डिटेल मैं आपको पीडीएफ फॉरवर्ड कर दूंगा राइट आफ्टर द सेशन, राइट? जो ब्रॉडकास्ट लिस्ट में उनको इमीडिएटली मिल जाएगा, जो नहीं है वो ऐड हो जाना, आपको ही मिल जाएगा. ठीक है, then you have the next section, that is numerical ability, 16 questions to be done in 16 minutes. ठीक है, आप अगर ध्यान से कुछ अपनी strategize करो चीजों को, तो आप ये देखो आपके पास यहाँ पे time कम है और questions ज्यादा English में, तो यहाँ पे इसके पीछे reason बहुत है कि vocabulary वाले जो questions होते हैं ना, या तो आपको आते हैं या नहीं आते, हर कोई भी question जो है वो 15 से 20 second में हो ही जाता है. You don't have to think या भाई उसमें क्या time लगेगा या क्या सोचना है या solve करना, से कुछ है नहीं, तुम्हें आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता. ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे टाइमिंग कम है, जबकि रीजनिंग में अगर आप देखो तो टाइम बिल्कुल, टाइम नेक टू नेक है, तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में बिल्कुल नेक टू नेक है. ठीक है, सो दीज आर द मेन टॉपिक्स, राइट? इनमें से आज मैं आपके साथ कोशिश करूंगा दो टॉपिक कवर करने की, दैट वुड बी मिक्सचर्स एंड एलिगेशन, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट एक एवरेज, राइट? एवरेज, बिकॉज ये दोनों टॉपिक आपस में काफी लिंक्ड हैं, तो आई ट्राई, और बहुत सारे वीडियोस मेरे दूसरे टॉपिक्स पे अवेलेबल हैं, तो वो वीडियोस आप वहाँ से फॉलो भी कर सकते हो. इन टॉपिक्स पे मैंने वीडियोस अभी तक नहीं बनाए थे, तो आई थॉट चलो ठीक है, इसी बहाने
ये टॉपिक पढ़ा भी दूंगा और इसका वीडियो भी बन जाएगा. सो दैट वाज द ओनली रीजन दैट आई पिक्ड अप दिस टॉपिक. राइट, अदर्स यू विल फाइंड माय वीडियोस ऑन परसेंटेज, नंबर सिस्टम, एचसीएफ, एलसीएम, डिविजन रूल्स, प्रोबेबिलिटी. बहुत सारे टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी कवर कर रखे हैं यूट्यूब पे, तो आप वहां से इजीली उसकी हेल्प ले सकते हो. ये बहुत सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं. राइट, ये भी कवर्ड है, लॉगरिदम भी कवर्ड है, पीएनसी भी कवर्ड है. आई मीन और सी आई टेक सो मेनी थिंग्स. राइट, पावर साइकिल भी कवर्ड है, जस्ट फ्रैक्शंस, प्रॉफिट एंड लॉस आई थिंक ये भी कवर नहीं किया. कोई बात नहीं, इसको भी किसी वीडियो में कवर अप कर लूंगा, कोई ऐसी बात नहीं है. ठीक है, सो आज मैंने इसलिए इन दो टॉपिक्स को पिक किया बिकॉज इसका वीडियो मेरा अवेलेबल नहीं था. आई थॉट चलो ठीक है, पढ़ा भी दूंगा और वीडियो भी बन जाएगा, तो दैट विल बी अवेलेबल फॉर द स्टूडेंट्स. फाइन, सो दैट इज द रीजन आई पिक्ड अप दिस पर्टिकुलर टॉपिक. ओके, सो यू कैन इजिली फॉलो दोज. देन यू हैव वन क्वेश्चन ऑफ रिटन कम्युनिकेशन वेयर यू आर सपोज टू राइट एन एसे और माइट बी ईमेल राइटिंग. राइट, दीज आर द फ्यू टॉपिक्स जो कि पीछे आए भी हैं, है ना. 20 मिनट्स का टाइम होता है और ये आपको टाइप करना ही होता है. ठीक है, और इसकी लिस्ट मैं आपको फॉरवर्ड करता हूँ. ठीक है, आप देखिएगा इन टॉपिक्स पे. आई वुड से दैट यू शुड हैव सम आइडिया. राइट, मैं ये कहूँगा कि आप रीडिंग अगर करते हैं तो आपका कंटेंट अच्छा होगा. राइट, सो यू शुड रीड इन ऑर्डर टू मेक श्योर दैट योर रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स आर गुड. इसमें कुछ गाइडेंस मैं कोशिश करूंगा. हमारे साथ एक वर्बल एबिलिटी के ट्रेनर हैं. राइट, आई विल ट्राई टू कंडक्ट हिज वन सेशन एट लीस्ट जिसमें कि ही विल बी गाइडिंग यू फॉर रिटन कम्युनिकेशन. ठीक है, सो आई विल रिक्वेस्ट हिम इन केस ही इज अवेलेबल, सो ही विल सर्टेनली डू दैट. राइट, मैं आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट पे फिर से बता दूंगा कब वो वर्बल एबिलिटी का सेशन हो रहा है, प्रोबेबली ऑन द नेक्स्ट संडे. ठीक है, संडेज को ही थोड़ा ज्यादा फ्री टाइम होता है जब हम फैमिली का टाइम आपके साथ स्पेयर कर लेते हैं. ओके, देन यू हैव कोडिंग, टू क्वेश्चंस टू बी डन इन 60 मिनट्स. दीज आर फ्यू टॉपिक्स जिसको तुम्हें बहुत ध्यान से पढ़ लेना चाहिए. ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट्स, एरेज एंड मैट्रिसेस, लिंक्ड लिस्ट, ऑपरेशंस ऑन लिंक्ड लिस्ट, ग्राफ्स, ट्रीज, है ना, मिनिमम स्पैनिंग ट्री. ये सब कुछ फर्स्ट ईयर में आप चाहे जिस मर्जी ब्रांच से हैं, आपने बेसिक्स ऑफ कोडिंग या फिर प्रोग्रामिंग आपने सीख रखी है ना. जनरली सी, सी प्लस प्लस, ठीक है, जावा, ये तीनों में से किसी एक में तो आपने कोडिंग की होगी, चाहे आप किसी भी ब्रांच से हो, आई एम श्योर. ठीक है, सी एस आई टी वालों को खैर मुझे कुछ बोलना ही नहीं है, दे अंडरस्टैंड कि यस वो सारी चीज़ें कर चुके होंगे. वो तो शायद अभी एंड्रॉयड पे भी काम कर रहे होंगे. ठीक है, यू आर सर्टेनली सपोज टू बी गुड एट दैट. ठीक है, सी, सी प्लस प्लस, जावा, पाइथन, यस पाइथन आजकल पिछले 4-5 सालों से पाइथन भी ज़्यादा हो रहा है. तो एल्गोरिदम सब में सेम होता है, जस्ट थोड़ा सा सिंटैक्स में डिफरेंस होता है. सो यू हैव टू सी कि आप किसी एक में तो एटलीस्ट अच्छे होंगे. ठीक है, प्लीज मेक श्योर दैट. देन द कट ऑफ, राइट, लेट्स टॉक अबाउट द कट ऑफ. इसकी कट ऑफ अभी तक क्या जा रही है, हालांकि ये सिर्फ एक्सपेक्टेड है. वर्बल एबिलिटी जनरली आप 22 में से अगर आप 19 करेक्ट करते हो, लेट्स नॉट फॉरगेट देयर इज नो नेगेटिव मार्किंग, सो यू आर नॉट लीविंग एनी क्वेश्चन, ध्यान रखना. ठीक है, अडैप्टिव टेस्ट है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप एक भी क्वेश्चन छोड़ तो नहीं रहे. यू आर गोइंग टू अटेम्प्ट ऑल ऑफ देम. लॉजिकल रीजनिंग में द कट ऑफ हैज बीन समवेयर अराउंड, इसमें प्लस माइनस 2 कर लो आप. राइट, डिपेंडिंग ऑन द लेवल ऑफ डिफिकल्टी, ऊपर नीचे भी जाता है. ठीक है, क्वांटिटेटिव एबिलिटी 16 में से 15 हैज टू बी करेक्ट. राइट, मतलब कम से कम 13 तो तुम्हें करना ही पड़ेगा. तो आपको ये चीजें हैं. रिटन कम्युनिकेशन में अगेन आई एम नॉट द राइट पर्सन टू गाइड यू, बट यस, क्योंकि मैंने बहुत सारे एग्जाम्स खुद भी क्वालिफाई किए हैं, मैं थोड़ा तो बता ही सकता हूँ. और इतने सालों से बच्चों को गाइड कर रहा हूँ, मोर देन 12 इयर्स, तो रिटन कम्युनिकेशन के बारे में इतना जरूर बता सकता हूँ कि रिटन कम्युनिकेशन आपका मैनुअली चेक नहीं होता. थोड़ा लॉजिकली सोच के देखो. राइट, आपको टॉपिक्स दिए गए हैं और ये मैनुअली चेक नहीं होता है. ना आप इसको पेन से लिखते हो, आप इसको टाइप करते हो, और ये सिस्टम, इट इज चेक बाय द सिस्टम. तो अगर आप इसके पीछे का थोड़ा सा लॉजिक समझने की कोशिश करो, तो सिस्टम क्या चेक करेगा? ग्रामेटिकल मिस्टेक्स, स्पेलिंग मिस्टेक्स, और क्या आपने लिखा है वो आपका आइडिया तो एग्जैक्टली नहीं चेक कर सकता ना. ठीक है, तो यहाँ पे मेरे जो वर्बल के टीचर हैं, मैं उनको अक्सर एडवाइस देते सुना हूँ कि रिटन कम्युनिकेशन में आपको छोटे छोटे सेंटेंसेस बनाने चाहिए, फ्रेम, स्मॉल सेंटेंसेस. यूज द फ्रेजेस दैट हैज बीन गिवन टू यू इन द टॉपिक, यूज दोस फ्रेजेस. राइट, एंड मेक श्योर दैट यू डोंट कमिट एनी ग्रामेटिकल एंड यू नो स्पेलिंग मिस्टेक्स. इस तरह की बेसिक चीजें अगर आप नहीं करेंगे तो जनरली आपका रिटन कम्युनिकेशन, ये जो 20 मिनट्स का राउंड है, ये जनरली क्लियर हो ही जाता है. ठीक है, कोडिंग अगेन, ठीक है, जो बेसिक बातें मैंने आपको बताई हैं वो आपको ध्यान देना होगा.
टोटल इन ऑल यू हैव 55 क्वेश्चंस टू बी डन इन 128 मिनट्स राइट. स्टार्टिंग में अगर आप देखें तो 48 मिनट्स तो आपका सिर्फ ये एप्टीट्यूड वाला राउंड है, ठीक है, वर्बल एप्टीट्यूड, लॉजिकल एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड. तो देखना है आपको कैसे करो क्या, ठीक है, और सही से स्ट्रेटजाइज करोगे, ठीक है. बहुत सारे वीडियोस के लिंक ऑलरेडी हैं बने हुए जो मैं कोशिश करूंगा अभी बता भी दूं, ठीक है. ओके, देन विप्रो एनएलटीएच एग्जाम क्वेश्चंस. ओके गुड. तो अब हम लोग जो है विप्रो के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं, आइए उसकी बात हम करेंगे. और इसका पीडीएफ अगेन आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आई विल फॉरवर्ड द पीडीएफ टू यू इमीडिएटली आफ्टर द क्लास. अभी क्लास के इमीडिएटली बाद ही आपके ब्रॉडकास्ट लिस्ट में आ जाएगा, जो लोग जुड़े हैं उनको इमीडिएटली मिल जाएगा, ठीक है. तो अच्छा, ऑल दोज हु वांट टू यू नो गेट सच अपडेट्स, दे शुड स्टे कनेक्टेड विद मी, राइट. ईदर यू गेट मी, आई मीन यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन व्हाट्सएप, राइट. दिस इज योर व्हाट्सएप नंबर, दिस इज योर टेलीग्राम चैनल, दिस इज योर इंस्टाग्राम एंड दैट्स योर फेसबुक, ठीक है. सो यू कैन स्टे कनेक्टेड एंड यू कैन स्टे अपडेटेड, राइट. मैं जब भी कुछ करता हूँ, जनरली ये इस नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है. हाँ, यूट्यूब चैनल पे तुम्हें बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, राइट. जिसमें मैंने जितनों पे टिक किया है वो सारे वीडियोस मैंने बना रखे हैं एंड दे आर वेरी गुड, ठीक है. बहुत सारे स्टूडेंट्स जगह जगह के उससे पढ़ते हैं. तो एक प्रेप मास्टर्स चैनल है यूट्यूब पे, आप इस पे जाओगे और इसमें आप प्लेलिस्ट में जाना, बिकॉज हमारे इस चैनल पे बहुत तरह की चीज़ें पढ़ाई जाती हैं. तो इंस्टेड ऑफ ब्राउजिंग थ्रू द वीडियोज, इट्स बेटर आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में जाइएगा. प्लेलिस्ट में जाने के बाद प्लेसमेंट एप्टीट्यूड, ठीक है, प्लेसमेंट एप्टीट्यूड आप स्ट्रेट अवे इसमें जाएंगे. इसमें यू विल गेट ऑल द रेलेवेंट वीडियोज, राइट. जितने मैंने टिक किए थे वो सारे वीडियोज वहां आपको मिल जाएंगे. उससे कुछ ज्यादा भी मिल सकते हैं, वर्बल के भी हैं, लॉजिकल के भी और सारे वीडियोज हैं. तो बहुत सारे वीडियोज यू विल फाइंड देम. दिस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट इज वेरी वेरी यूजफुल फॉर ऑल ऑफ यू, ठीक है. सो मेक श्योर दैट यू डोंट लीव एनी वीडियो फ्रॉम देयर. ओके, प्लेसमेंट एप्टीट्यूड प्लेलिस्ट विद चैनल प्रेप मास्टर्स. सो दैट इज अ गुड लिंक फॉर यू. उसके अलावा ओके, कुछ क्वेश्चंस हैं जो अभी लेटली वन ईयर में मैंने आपको बताया करो अराउंड 50 क्वेश्चंस की मैं आपको पीडीएफ फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है. तो ये पीडीएफ मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगा, राइट. दिस क्वेश्चंस आर वेरी इजी और कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है. किसी ने भी अगर 10th क्लास तक ठीक ठाक से बेसिक मैथ्स को पढ़ा है और थोड़ा लॉजिकल है वो, तो वो इन क्वेश्चंस को ईजिली कर देता है, ठीक है. तो अभी हाफ एन आवर में हमने इसको कवर अप किया है. अब आइए टीचिंग शुरू करते हैं. आई विल स्टॉप दिस रिकॉर्डिंग हियर.